हेलो फ्रेंड, गुड आफ्टरनून, गुड नाइट दोनों बोल रही हूँ क्योंकि अभी सोई नहीं हूँ, इसलिए गुड नाइट नहीं बोली। कि बताइए आप लोग कैसे हैं। मेरे ख्याल से अच्छे ही होंगे, स्वस्थ मस्त फिट होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो अब तो काम में जो गए होंगे उनका भी छुट्टी हो रहा होगा ना। तो आप लोग क्या कर रहे हैं बताइए। हम तो अभी चूल्हा लगे, अभी छेमी का घुगनी बनाए हैं, पराठा बनाए हैं। और देखिए रात के 9 बज रहे हैं। देखिए रात को जिधर मैं वीडियो भी बनाऊंगी उधर में रोशनी मिलेगा। जय माता जी बोलिए। माता रानी का नज़ारा देखिए। आज शुक्रवार है, इसलिए माँ का गले में सफ़ेद फूल का माला है कि शुक्रवार के दिन लक्ष्मी का दिन है। माँ सब रूप में है। माँ दुर्गा है, काली है, लक्ष्मी है, सरस्वती है, जगत जननी 100 रूपनी है। तो जिस रूप में आप पूजा करिएगा माँ का उसी रूप में पाइएगा। तो आप लोग कमेंट करिए कि आप लोग किस किस रूप में माँ का पूजा करते हैं। माँ जगत जननी है, जिधर जाइएगा माँ का उधर पाइएगा। माँ को घर घर में माँ है। बाय।